नमस्कार, एक बार फिर आपको हाजिर हो गए हैं आपके अपने चैनल सुल्तानपुर आवाज़ में। आपको बता दें कि आज ऐसी वीडियो शूट करने आए हैं हम लोग कि आपको एक ही वीडियो में कई प्रकार की आवाज़ सुनने को और देखने को मिलेगी। आज हमारे साथ जो खड़े हैं इस शख्स, इनका परिचय करवाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि आज हमारी उपस्थिति पंजाब के लुधियाना में है और ये भाई साहब आज बताएंगे आप लोगों को कि किस तरह से और किस किस जानवर की आवाज़ निकाल लेते हैं। भैया नमस्कार। नमस्कार जी। क्या नाम है सर? व्यास प्रदीप कुमार परवाना जी। कहाँ से? अयोध्या से। भगवान प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या से हैं ये, लेकिन हमारी जो मुलाकात हुई है पंजाब के लुधियाना में है। और किस किस चीज़ की आवाज़ें आप निकालते हैं? बकरी की, कौवे की और पिल्ले के बच्चे की और भैंस की। तो सबसे पहले जो दर्शक देख रहे हैं उनको क्या सुनाना चाहेंगे, किस चीज़ की आवाज़ सुनाएंगे? पहले बकरी की आवाज़ सुनाई। बकरी कैसे बोलती है? ये बकरी की आवाज़ थी। आप लोगों ने कमेंट करके बताएंगे कि इनकी बकरी की आवाज़ कैसे लगी। उसके बाद क्या सुना? उसके बाद कौवे की आवाज़ सुनाती है। सुनाइए। ये थी कौवे की आवाज़। इसके बाद आपको जो सुनाएंगे, किस चीज़ की सुनाएंगे भैया? कुत्ते के बच्चे की। हाँ सुनाइए। ये थी कुत्ते की बच्चे की आवाज़। कैसे लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन उससे पहले फिर एक और बचा है, एक या दो इनके पास, जो आपको आवाज़ सुनाएंगे। अभी कौन सा बचा हुआ है? भैंस का बच्चा। भैंस का की आवाज़। दर्शकों आपको बता दें, कई प्रकार की आवाज़ें निकाल चुके हैं। भैंस की आवाज़, कुत्ते की आवाज़, कुत्ते के बच्चे की आवाज़, कौवे की आवाज़ और बकरी की आवाज़। ये आवाज़ कैसी लगी ये कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि ऐसे ही कलाकारों को सपोर्ट करने के लिए हमारा चैनल हमेशा आगे रहता है। लेकिन आपकी क्या राय है इस पूरी वीडियो पे, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कैमरामैन रजा के साथ मैं अनिल कुमार।